आज इस वीडियो में यूएनओ के स्थायी सदस्य को याद करने की शॉर्टकट ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ पर जो आपको फोटो नजर आ रहा है, ये फॉर्मूला 1 रेस का फोटो है। तो यही शॉर्टकट ट्रिक है एफ रेस। एफ से बना अपना दोस्तों फ्रांस, आर से बना अपना रशिया, ए से बना अमेरिका, सी से बना चाइना और ई से बना इंग्लैंड। ये सारे यूएनओ के स्थायी सदस्य हैं। आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।